तो फ्रेंड, अगर आप लोगों के पास भी सैमसंग का S10 मोबाइल है तो अभी आप देख रहे होंगे आपके मोबाइल में एक प्रॉब्लम आ रही है कि अगर आप कोई भी वीडियो को प्ले कर रहे हैं तो आपके मोबाइल में आवाज नहीं आ रही है, कभी आ रही है कभी नहीं आ रही है, कभी फोन आ रहे हैं तो ऑटोमेटिक आवाज बंद हो जा रही है। तो ये क्यों हो रहा है, आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देंगे। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा सैमसंग S10 मोबाइल के साथ में, जिसमें आपको हम बताने वाले हैं किस तरीके से अगर आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है तो उसको चुटकियों में नहीं 6 मिनट की वीडियो है, 6 मिनट देखने के बाद खत्म कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना अंकित और आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्जी यूट्यूब चैनल। चलिए भैया सीखते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे खत्म करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे हाथ में सैमसंग S10 है। आप देख सकते हैं अगर आपके मोबाइल में भी एक प्रॉब्लम आ रही है को बताना चाहूँगा। जैसे मान लीजिए आप कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं और बार बार आपकी जो आवाज़ है वीडियो की नहीं आ रही है, किसी कारण से साउंड आपके मोबाइल में नहीं आ रहा है, तो उसको कैसे सही करना है आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले बताना चाहिए मक्खी को भगा दें हम। चलिए भग्गी दोस्तों, अब ध्यान दीजिए आपको करना क्या है। जैसे क्या होता है कि यूट्यूब हो आपका या MS प्लेयर हो, कोई भी प्लेयर हो, अगर आप कोई वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो उसका आपको ऑटोमेटिकली साइलेंट मोड पर जा रहा है, जबकि आप वॉइस देखेंगे तो पूरी खुली हुई है। देखिए जैसे 1 मिनट थोड़ी दिखाना चाहूँगा, यहाँ से एक्चुअली मैं कैमरा पकड़े हूँ, दिखाते 1 मिनट। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से अपन चालू करते हैं इस वॉइस को। ये देखिए यहाँ से नीचे करेंगे, देखिए ये पूरा खुला हुआ है। अब होता क्या दोस्तों, ऐसा मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई वीडियो प्ले करता हूँ, सपोज़ कीजिए, फिर आपको बताऊँगा सही कैसे करना है। वीडियो थोड़ी खींचूंगा मैं, भाई कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ तो पूरी देखना पड़ेगी, नहीं तो कुछ मतलब नहीं निकलेगा। जैसे मान लीजिए मैं वीडियो चालू करी, अब देखिए अब इसमें आवाज़ आ रही है। कई बार होता क्या है कि पूरी मोबाइल की वॉइस खुली हुई है और आवाज़ पता नहीं ऑटोमेटिकली मतलब बंद हो जाती है। जैसे मतलब मोबाइल बंद करते हैं एक बार, है ना, हो सकता है कि आपको मैं प्रैक्टिकल दिखा पाऊँ, क्योंकि ये प्रॉब्लम कई अभी तो आ रही है। अब दोस्तों क्या है कि कई बार होता है कि मैं वीडियो प्ले करता हूँ, आवाज़ ही नहीं आती, मोबाइल को रीसेट करना पड़ता है, उसके बाद फिर दोस्तों इस मोबाइल में आवाज़ आती है। तो आपको बताना चाहेंगे, तो उससे पहले बताना चाहेंगे, ध्यान दीजिए जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं या जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ यहाँ पर देखिए टेक्निकल लिखिएगा। 1 मिनट बताना चाहूँगा आपके लिए, टेक्निकल सर्जी, ये देखिए दोस्तों, और बहुत ही यूजफुल वीडियो हमारे चैनल पे। आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के अपना आशीर्वाद प्रदान कीजिएगा। हमारे चैनल पे काफ़ी सारी हेल्प इन वीडियो हैं, हर चीज़ से रिलेटेड आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट पड़ी हुई है दोस्तों, आप देखिएगा। और आपको चलिए मुद्दे की बात पे लेके आते हैं। दोस्तों ध्यान दीजिए, आपके पास सैमसंग S10 हो या इसके अलावा सैमसंग का कोई भी हैंडसेट हो, देखिए ध्यान दीजिए, आप देख सकते हैं सैमसंग S10 है। अब दोस्तों इसमें ये प्रॉब्लम जो आ रही है आपको बताना क्यों आ रही है। ध्यान दीजिए, होता क्या है, कंपनियां जो होती हैं, कोई भी कंपनी का मोबाइल होता है वो समय समय पे अपने मोबाइल में डिवाइस में अपडेट लेके आती हैं। अगर आप उस अपडेट को अगर आपके मोबाइल में वो डाउनलोड हो जाता है या नहीं हो पाता है या आपने मोबाइल को अपडेट नहीं करते हैं तो उस कारण से आपको इस प्रॉब्लम का फेस करना होता है। अब इसको आपको सही कैसे करना, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आपके पास जो भी मोबाइल है, सैमसंग का जो भी डिवाइस है, उसमें आपको सेटिंग फीचर को देखना कहाँ है। देखिए बताता हूँ आपके लिए, देख लेता हूँ, ये है, सॉरी 1 मिनट दिखाना चाहूँगा। 1 मिनट दोस्तों, क्योंकि मोबाइल पकड़े हूँ तो थोड़ा दिक्कत आ रही है मेरे को ऑपरेट करने में, लेकिन दिखाता हूँ आपके लिए कैसा को सही करना है। अपन को सेटिंग देखना है, मोबाइल सेटिंग कहाँ है इसमें। जी है दोस्तों, देखिए सेटिंग दिख रही है आपको, इस पर ओपन करना है। इसमें ओपन करेंगे तो ध्यान दीजिए, आपको पहले दिखाना चाहूँगा मोबाइल का मॉडल देख लीजिए आप। यह है गैलेक्सी S10 सैमसंग का, देख सकते हैं आप, ठीक है। और अब बताता हूँ सही कैसे करना। ध्यान दीजिए, ये जो मोबाइल है यहाँ पर कोई ऑप्शन देखने को मिलता है सॉफ्टवेयर अपडेट, इस पर दबाइएगा। इस पर दबाएंगे तो 1 मिनट आपके सामने, 1 मिनट आउट ऑफ फोकस हो रहा है, वहाँ पे आएगा डाउनलोड और इंस्टॉल। देखिए इस पर क्लिक करना होगा, इस पर क्लिक कर देंगे, देखिए दोस्तों एक नीचे ऑप्शन आ रहा है सिंपल इंस्टॉल नाउ, आपको इस पर दबा देना है। जब दबाएंगे यहाँ लिखा है एंड्रॉइड सिस्टम अपडेटिंग प्लीज़ वेट, यहाँ देखिए रीस्टार्टिंग, कुछ सेकंड आपको वेट करना होगा। कंप्लीट बता रहा हूँ आपको सही कैसे करना है। वीडियो को काट देंगे या निकाल देंगे तो भैया मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट नहीं कर पाऊँगा। आप देख सकते हैं अभी ये मोबाइल यहाँ पे दोस्तों आपका रीस्टार्ट होगा तो आपका थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेगा मोबाइल, क्योंकि पूरी तरीके से रीबूट होगा। मतलब कि इसकी पुरानी फाइलें हैं, जो करेक्ट फाइलें हैं, जो किसी कारण से ख़राब हो गई हैं, पूरी हट आएंगी, और जो नई फाइलें कंपनी ने डाली हुई हैं वो ऑटोमेटिक आप देख सकते हैं चालू हो चुकी हैं। ये देखिए 26% हो चुका है। यहाँ वेट करना होगा अपन को समथिंग 2 से 3 मिनट का। और दोस्तों अगर आप सोचेंगे इतना अब तो मैं कर ही लूँगा तो गलतफहमी आपकी होंगी, बहुत सी दिक्कतें आती हैं। अगर आप किसी छोड़ देंगे वीडियो तो हो सकता है कि मोबाइल भी ख़राब हो सकता है, कोई दूसरा सेटिंग कर दो, इसलिए वीडियो को निकालना नहीं, आपको पूरा देखना है। बहुत अच्छा मोबाइल दोस्तों ये। दोस्तों मैं आउटडोर में वीडियो शूट कर रहा हूँ और किसी कारण से वॉइस ख़राब आ रही हो तो क्षमा चाहूँगा, लेकिन आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट जरूर कर दूँगा मैं।
हाँ, लेकिन एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आपके भाई मोबाइल में कोई दिक्कत नहीं है, हार्डवेयर दिक्कत कोई भी नहीं है, सिर्फ ओनली सॉफ्टवेयर से रिलेटेड दिक्कत ही है ये, वो भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और एक चीज़ आपके लिए बहुत बताना चाहूँगा इम्पोर्टेंट, जब भी आप इस चीज़ को अप्लाई करें तो प्लीज़ आपके मोबाइल की बैटरी कम से कम 25% चार्ज होना चाहिए। अगर मान लीजिए दोस्तों कि अगर आपकी बैटरी 15% है तो उस कंडीशन में जो चीज़ अपन प्रोसेस चालू करते हैं तो बैटरी जो है बहुत ज़्यादा मतलब मोबाइल पावर खाता है, और मान लीजिए उस कंडीशन में नहीं करा और आपकी मोबाइल की बैटरी पूरी 0 हो गई तो आपका दोस्तों मोबाइल हो जाएगा ख़राब से मतलब कि आपको जाना पड़ेगा दुकान पे, और दुकान वाला आपसे 700-800 रुपये ले सकता है। इसलिए आप विशेष तौर पर ध्यान रखें कि आपकी मोबाइल की जो बैटरी है वो कम से कम 25% तक चार्ज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपकी 5-10% चार्ज है और लगा दिया उस पर, क्योंकि यहाँ पर टाइम लगता है और जहाँ पे बैटरी ज़्यादा खर्च होती है। चल रहा है अभी। दोस्तों आप देख सकते हैं मोबाइल मेरा चालू हो चुका है, यहाँ से आप देखिए है ना, रीबूटिंग होने के बाद जो चल रही थी प्रोसेसिंग, अब यहाँ पे लिखा चुका है सैमसंग, आप देख पा रहे होंगे। थोड़ा सा वेट करेंगे अपन यहाँ पे। दूसरी बार वीडियो की आवाज़ बंद कर दूँगा। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको प्रैक्टिकली दिखाया हुआ कि भाई देखो, मैंने पहले जो वीडियो चलाई थी उसमें वॉइस आई थी, और सेकंड टाइम में मैं वीडियो को प्ले करा तो वहाँ वॉइस नहीं आई, आपने देखा होगा। अब मैं इसको आपको सही करके दिखाऊंगा, अब देखिए। दोस्तों आपका मोबाइल रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब अपन मान लीजिए कोई वीडियो को प्ले करना चाहते हैं यहाँ पे, चलिए 1 मिनट, कहाँ से खुलता है इसमें, ये आएगा ऊपर, ठीक है। ये चालू करते हैं अपन कोई भी एक वीडियो, जिससे मान लो इसकी नहीं करूँगा भैया, मुझे तो कॉपीराइट लग जाएगा, दूसरी लगाते हैं अपन, जैसे ये है, ठीक है दोस्तों। आप देखिए, और जो लोग भाई इन चैनल को देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा अच्छे भैया। देखिए दोस्तों बहुत सारे है, सुनिए। अब मैं मान लो बंद कर देता हूँ मोबाइल को, मैंने बंद करा, ये बंद करा, चालू करूँगा, अब फिर चेक कीजिए, ये वॉइस आ रही है। फिर बंद करा मैंने मान लीजिए, और फिर चालू करता हूँ, देखिए दोस्तों ये वॉइस आ रही है। तो आपने देखा मैं दोस्तों किस तरीके से प्रॉब्लम को सोल्व करना है, प्रैक्टिकली दिखा दिया। इस तरीके से आप अपने मोबाइल S10 सैमसंग के में इस प्रॉब्लम अगर आ रही है सही कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है अब आप लोगों को सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे, किस तरीके से सैमसंग के S10 मोबाइल में अगर प्रॉब्लम आ रही है कैसे सही करना है, और फिर कभी प्रॉब्लम अगर आए तो फिर कैसे सही करना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उस पर हाथ जोड़ूंगा, लाइक कर देना, और अगर अच्छी लगी हो ज्यादा वो कुछ और सीखना चाहते हो सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।